મેમ્લ નું આજે પદાર્પ કરી રહ્યા છે ત્યારે હું વિનંતી કરીશ આજે અમારી સાથે ગુજરાત પ્રદેશ કોંગ્રેસ સમિતિના પ્રમુખ શ્રી શક્તિસિંહજી ગોહિલ મુખ્ય પ્રવક્તા માન્ય મનીષભાઈ દોશી પ્રવક્તા શ્રી હિરેનભાઈ અને ખાસ ભુમનભાઈ ભટ્ટ જે સોશિયલ મીડિયા ડિપાર્ટમેન્ટના ચેરમેન છે અને દિલ્હીથી આવેલા શાસ્ત્રીજી જે સોશિયલ મીડિયા ડિપાર્ટમેન્ટના દિલ્હીથી મુકાયેલા પ્રભારી છે માન્ય કૃતાર્થભાઈ અને અન્ય ટીમ એ જે છે તો હું ભૂષણ હું ભુમનભાઈને વિનંતી કરીશ કે તે આ બાબતે આખી કેમ્પેનની વાત કરે સૌથી પહેલાં તો સ્વતંત્ર દિવસની આપ સૌને ખૂબ ખૂબ શુભેચ્છાઓ જે હેમાનભાઈએ વાત કરી એ પ્રમાણે આજે ગુજરાત કોંગ્રેસ સોશિયલ મીડિયા ડિપાર્ટમેન્ટનું મેમ્બરશિપ લોન્ચિંગ અમે લોકો કરી રહ્યા છીએ ઓનલાઈન ડિજિટલ લોન્ચિંગ છે ગૂગલ ફોર્મ ભરી અને કોઈ પણ વ્યક્તિ આની અંદર સભ્ય બની શકે છે જે કોઈ વ્યક્તિ પોતાની વાત મૂકવા માંગતા હોય એક સોશિયલ મીડિયા વોરિયર તરીકે પોતાનું યોગદાન આપવા માગતા હોય અને લોકોના સાચા પ્રશ્નો ઉપાડવા માંગતા હોય

लोकसभा चुनाव में और निरंतर चाहे वो संसद की बात हो या सड़क की बात हो सोशल मीडिया के माध्यम से जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी की विचारधारा और कांग्रेस पार्टी के हमारे सम्मति से सर्वसम्माननीय नेता आदरणीय राहुल गांधी जी की बात को जन जन तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं उसी की अगली कड़ी में जैसा कि हमारे नेता आदरणीय राहुल जी ने संसद के प्रथम सत्र में इस बार खुलकर के ये बोला कि आने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन गुजरात में कांग्रेस की सरकार बनाएगा इंडिया की सरकार बनेगी उसी बात को मजबूती तक जनता तक पहुंचाने के लिए जनता के मुद्दों को एक आवाज़ बनाने के के लिए इस सोशल मीडिया माध्यम से हम लोगों तक तो जाना चाह रहे हैं हमारे नेता आदरणीय शक्ति सिंह गोहिल जी के नेतृत्व में हम ये सदस्यता अभियान अपने आज से शुरू करके एक महीने तक हम चलाएंगे और एक महीने के बाद में फिर हम इस कार्यक्रम को डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो भी लोग सदस्य के रूप में इसमें आएंगे उनके साथ हम एक टॉक शो रखेंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हम उनके साथ मीटिंग करके हर किसी आदमी को जिसका जो स्तर है उसको हम सोशल मीडिया के साथ में पदाधिकारी बनाएंगे जो लोग डिस्ट्रिक्ट से ऊपर डिजर्व करते हैं हम उनको स्टेट लेवल पर भी लेकर आएंगे सदस्यता अभियान में जो लोग अच्छा परफॉर्म करेंगे हमारे नेता आदरणीय शक्ति सिंह जी के नेतृत्व में हम उनको स्टेट लेवल पर नेशनल लेवल पर हर तरीके से उनको उनको सम्मानित किया जाएगा। उनकी प्रतिभा के अनुसार जो उनको संगठन में, में पद मिलना चाहिए वो हम इस ओपन मेंबरशिप के माध्यम से शुरू करेंगे आज इस सदस्यता अभियान के माध्यम से गुजरात के हर आम आदमी को जो ये चाहता है कि इस समय जो जाती चाहे वो हमने गुजरात राजकोट में देखी चाहे वो बड़ोदरा में सूरत में ऐसी तमाम घटनाएं आए दिन आदरणीय हमारे नेता शक्ति सिंह जी और सभी लोग उन समस्याओं को उठाते रहते हैं उनके खिलाफ आवाज बनना चाहते हैं गुजरात की आवाज बनना चाहते हैं गुजरात में से जो भय का एक माहौल है उसको खत्म करना चाहते हैं इस सदस्यता अभियान के माध्यम से जुड़े अपनी आवाज को जनता की आवाज और गुजरात की आवाज बनाए धन्यवाद